काफ़ी वीक है। अच्छा, फिर से लंबा सांस बाहर, वेट करना। ठीक है, मुकाबला है, ताकत रखें, ताकत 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 ताकत। ये बेहतर तो है। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज सलमान फरूज, आई एम एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड काइरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हम आपको जिन पेशेंट से मिलवाने वाले हैं, इनका नाम है आज़म साहब। ये हमारे पास मंडी बहाउद्दीन से आए हैं। इनकी कंप्लाइंस ये है कि इन्हें गर्दन में नर्व कंप्रेशन और पेन रेडिएट करके हाथ तक आ रही है, और ये इनकी गर्दन में अकड़ाव है और बाजू में कंधे में दर्द है, और ये जिस तरह हाथ नीचे रखते हैं इन्हें ये पेन, टिंगलिंग, नमनेस वाली फीलिंग आती है। अभी हम इन्हें चेक करके इनकी ज़रा एडजस्टमेंट करते हैं, और वीडियो के अंत तक आप लाजमी देखिए। ये वाला बाजू ऐसे बाहर निकालेंगे, मुक्का बनाएंगे, इसे नीचे नहीं जाने देना। मैं इसे ज़ोर से नीचे लेके जाऊंगा, नीचे नहीं जाने देना। 1 2 3 ताकत रखें। ठीक है, दूसरा ताकत रखें। ये साइड आपकी काफ़ी वीक है, ताकत रखें। 1 2 3 काफ़ी वीक है। अच्छा, फिर ऐसे रखें, मुक्का बनाएंगे। इसको मैं अंदर को पुश करूँगा, आपने अंदर नहीं जाने देना। 1 2 3 ताकत रखें। ये ठीक है, इसको भी ऐसे इधर ताकत रखें। ठीक है, इस साइड में ना जो बचपन में फालिज पड़ा था, इसलिए मैं समझता हूँ ये वीक है वैसे तो दायां की वजह से, इसलिए फिर इसका काम ज़्यादा होता है, एक्सरसाइज ज़्यादा होती है, इसलिए थोड़ा ताकत आ उससे जाती भी थोड़ा सा मजबूत रहता है, लेकिन ये दर्द की वजह से आपको इसमें वीकनेस है। जो दर्द चीज़ अच्छा, मुझे बताएं, ये मैं ऐसे सर के ऊपर वजन डाल रहा हूँ, दर्द बढ़ तो नहीं किसी जगह? आपने ये सब जगह पेन हो रही है, रीडिंग भी हो रही है। ठीक है, सीधा लेटना है ज़रा, सीधा, सर इधर, पाँव पर। ये हाथ आप रखेंगे इधर, इसको मैं ऐसे लेके आऊँगा, आपने बाहर नहीं आने देना, मुक्का बना के रखना है। फिर से ताकत। ये मैं ना बेसिकली चेक कर रहा हूँ कि पट्ठों को आके चेक कर रहा हूँ, पट्ठों की ताकत को ना, तो उससे हमें पता चल जाएगा कि किस नस के ऊपर दबाव ज़्यादा है। ऐसे जोर लगा कर रखो, ये मजबूत है। इधर रखें, मुक्का बना के, इसे मैं इधर को लेके जाऊंगा, आपने जान नहीं देना। जोर, ढीला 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 ढीला, चलो जोर रखेंगे, जोर। ठीक है, इधर रखेंगे, मैं इसको नीचे धक्का दूंगा, आपने नीचे नहीं जाने देना। एक मिनट, ढीला ढीला ढीला, हाँ इधर जोर रखेंगे, जोर। जी बेहतर है, ठीक है। हाथ पेट पे, गर्दन को एडजस्ट करेंगे थोड़ा सा, बिल्कुल रिलैक्स हो जाए। लंबा सांस बाहर, ढीला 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 ढीला। अच्छा, ये बाजू ऐसे मुक्का बना के इधर रखेंगे, मैं से फिर से खोलूँगा, आपने जाने नहीं देना। ताकत रखनी। 1 2 3, ये अब थोड़ा मजबूत है। अच्छा, थोड़ा सा नीचे की तरफ ऐसे 1 मिनट सीधा बैठेंगे। अच्छा, करवाते भी किसी जगह दर्द ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेटेंगे नीचे, सांस बाहर। ये दबाने से दर्द हो रहा है, फिर से सांस बाहर। ठीक है, सर नीचे। अच्छा, इसको मैं आपकी गर्दन में हल्का सा लपेट कर अपनी तरफ खींचूंगा, इसका खिंचाव नीचे भी आ सकता है। ठीक है, सर उठाइएगा नीचे, दांत आप जोड़ लीजिएगा आपस में, गर्दन ही वेट करना। ठीक है,
खिंचाव कहाँ तक आया? इधर ज़्यादा रहा है, इधर तक भी आया था। ठीक, शोल्डर में दर्द तो नहीं आ रही नीचे? ये करने से पीछे आ रही नहीं, ये करने से बाजू में, कंधे में नीचे दर्द तो नहीं ना आ रही है? पैन की तो भी आई। ठीक है, ये बाजू तक रखें, मैं से खोलूँगा, मैं खुलने नहीं देना, ताकत रखें। 1 2 3 ठीक है। नीला लास्ट इधर रखेंगे, बाजू को ऐसे नीचे खींचेंगे, सीधा खींचें, स्लो स्लो स्लो, थोड़ी सीधी रहेगी, खींचें, 1 फिर 2 फिर 3 फिर 4 फिर 5 खींचें, 6 7 8 खींचें, बाजू सीधा रहेगा, ये ऐसे नीचे जाएगा, बस। हाथ पेट पे, पाँव ढीला, उसको पास रोकना है। उल्टा लेटेंगे जरा, पेट के बल, और मेरे से बाजू की नस आ रही है, बाजू में दर्द। नीला, सांस बाहर, सांस बाहर, फिर से सांस बाहर, पूरा करके, फिर से गर्दन बिल्कुल ढीली, चेहरा बिल्कुल नरम, ठीक है। दूसरी तरफ चेहरा बिल्कुल ढीला, बस सीधा सीधा लेटेंगे। आपने नीचे हो जाए और उस तरफ कर सकते हैं, ऐसे हाँ, ये हाथ रखना है अपने सर के नीचे, ये बाजू रखना है, ये इस तरह पीछे, ऐसे पीछे रखना, ऐसे करना, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल रिलैक्स। बाजू इधर, ऐसे करवट लेके रखेंगे, मेरी तरफ, हाँ, थोड़ा सा आगे, कमर को थोड़ा सा देखना है हमें, बाजू दिखाइएगा, हाथ इधर, ये डांस सीधे, लंबा सांस बाहर, ठीक है। उस तरफ करवट, कमर ढीली, पेट नंबर, बस। फिर से अब बैठिएगा जरा आराम से, सर नीचे रख लेंगे, बिल्कुल गर्दन ढीली, बिल्कुल रिलैक्स, बस नीचे, बस। ये बाजू पूरा ऊपर, होनी सीधी, ढीला, बाजू ढीला, होनी, करंट तो नहीं आ रहा, एल्बो स्ट्रेट, ढीला, अच्छा। ये बाजू इधर रखेंगे, मैं धक्का दूंगा, मैं नीचे नहीं जाने देना, मौका बनाए, ताकत रखें, ताकत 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 ताकत। ये बेहतर तो है, लेकिन अभी भी जोर आपका ज़्यादा लग रहा है इसमें, ठीक है।
देखिएगा। ये दूसरे के इधर इस्तेमाल करने पर ज़्यादा ताकत आ जाती है। हाँ ऐसे अगर हाथ डाल देता हूँ फिर ज़्यादा ताकत आ जाती हाँ, नहीं वो इसलिए तो हाथ नहीं डालना, ऐसे ही करना। असल में उधर से भी जोर बंदा ले लेता है ना। अच्छा इस तरह है कि मैंने आपको एडजस्ट किया, एडजस्टमेंट में हमने क्या किया कि जो नसों के ऊपर दबाव था ना, जॉइंट्स की वजह, रिस्ट्रिक्शन की वजह से, वो हमने ऊपर किया। अब जरा कंधा हिला के देखें, दर्द किसी जगह बड़ी तो नहीं हमारी? है। लेकिन आप जिस पोजीशन में हो ना, हाँ इधर दर्द हो रही है। ठीक है। अच्छा उसके अलावा ऐसे कर लो, दर्द खत्म हो जाएगी। ऐसे करो, दर्द हो जाएगी, ऐसे आगे। अच्छा ये चेक करें करवाने के बाद दर्द किसी जगह बड़ी तो नहीं? हाथ हिला के देखें ऊपर नीचे, गर्दन हिला के देखें, गर्दन का खड़ाव, जो सर में खिंचाव आ रहा है वो कैसा जा रहा है? ये जो पहले था ना, ये मौजूद है लेकिन बढ़ा दिया है। ठीक है। ऐसे कर रहा हूँ ना, जिस पोजीशन में हूँ, इधर दबाव डालता हूँ बड़ी, जो इधर दर्द होती है। एक्सटेंशन में इधर दर्द आती है ना। इधर पेन होती है। जितना दबाता हूँ उतनी ज़्यादा पेन होती है। अच्छा इस तरह है कि अभी हमने सिर्फ और सिर्फ एडजस्टमेंट की है, लेकिन अभी पट्ठों में भी ट्रिगर है और काफ़ी ज़्यादा मामला है ना, अभी हमने पट्ठों को भी करना है। अभी ये मैंने अलाइन किए, जिस तरह स्ट्रक्चर होना चाहिए उस तरह अलाइनमेंट की है, लेकिन अभी अंदर हमें मजीद आधा घंटा लगता है। पट्ठों को थोड़ा सा नरम करना है, जिस पट्टे का दबाव है उसको ओपन करना है ताकि दबाव कम हो। ठीक हम तब होंगे जब साथ हम वर्जिशें करेंगे। इसके साथ कुछ वर्जिशें हम अंदर आपको ऐड करवाते हैं, वो वर्जिशें करेंगे तो उसकी तबीयत भी ना आपकी ज़रा बेहतरी आएगी। और आपने ज़हन में रखना है कि आपने ये वर्जिशें जो हम आपको बताएंगे ये तकरीबन जो है ना 1 मंथ आपने करनी करनी। अब मंडी बहाउद्दीन से रोज़ाना तो आया नहीं जा सकता ना, तो इसका हल ये है कि जो आपको वर्जिशें बताएंगे वो लाजमी करेंगे ताकि हमारे पट्टे की मूवमेंट में बेहतरी है। ठीक हो गया? उसकी वीडियो मैं आपको व्हाट्सएप भी कर दूँगा ताकि अगर आपको भूले आप उसको वीडियो देख लें, आपको याद आ जाए।